तो फाइनली दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे बारिश आ चुका है, तो टेम्पो को ढक दिया है, पूरा बिछा दिया है उतार पटरी। तो अभी थोड़ा थोड़ा बारिश गिर रहा है, तो पब्लिक इधर उधर हो रही है, पूरी पब्लिक काम देख रही है। और अभी तो गाड़ी अभी बारिश आ चुका है फाइनली, तो शायद से टेस्टिंग होगा या नहीं होगा। तभी हम जा रहे हैं मेरे बाइक के साथ। तो ये रहा, अभी साउंड टेस्टिंग करने वाले हैं। पिंटू भाई क्या बोल रहे हैं, भगवान को याद कर आज।